अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि हाज़रीन नाज़रीन आजकल जो है खांसी के वबा फैली हुई है। मौसम जैसे ही तब्दील हुआ है तो उस सूरत में क्या हो रहा है, कुछ को खुश्क खांसी आ रही है और कुछ लोगों को बलगमी खांसी आ रही है। तो आज हम जिस पे बात करेंगे दोनों खांसी के मतलब बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे खुश्क खांसी के बारे में। जिन लोगों को खुश्क खांसी आती है तो उन्होंने करना क्या है, एक बड़ा ही मुजरब नुस्खा आपको बताने लगा हूँ। अदरक जो है, अदरक का आप छोटा सा हिस्सा काट लें और साथ में आपने क्या करना है कि उसके अंदर थोड़ा सा आपने गुड़ डाल लेना है। गुड़ डालने के बाद या गुड़ डाल लें या उसमें शहद डाल लें, तो उसका आपने जो है कावा वो इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल अल्लाह पाक के हुक्म से जो आपको खुश्क खांसी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। या इसके अलावा अदरक या लहसुन, इन दोनों में से कोई चीज मिल जाती है या दोनों को आप जो है छोटा छोटा टुकड़ा जो है डालकर उसके बाद इसका कावा इस्तेमाल करें और इसमें शहद डाल दे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आपकी जो खुश्क खांसी है बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अब हम बात करेंगे बलगमी खांसी के मतलब। बलगमी खांसी के लिए आपने करना क्या है कि दालचीनी या लौंग ले लें। दालचीनी उसका छोटा सा एक टुकड़ा ले लें और साथ में 2-3 जो है आप लौंग ले लें। इन दोनों का जो कावा है वो आप इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आपकी जो बलगमी खांसी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अच्छा, इधर मैं आपको एक चीज और बता दूं कि जिनका ब्लड प्रेशर हाई रहता है वो जो है इसकी जो मकदार है वो कम करे और साथ में जो है इसके अंदर लेमन निचोड़ के वो इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल जो है बिल्कुल मामला वो ठीक हो जाएंगे। अब हम बात करेंगे फेफड़ों में दर्द आना, खांसने में दर्द आना, यानी मुंह से जो है राले बहना, फिर इसके अलावा जो है क्या कहते हैं उसको, खांसते जिस तरह कहते हैं ना खांसी का गोता आ जाना। इस सूरत में आपने करना क्या है कि मुंह के अंदर आपने हल्का सा शहद डालना है या एक चुटकी आप जो है काला नमक ले लें और उसके बाद एक चुटकी आपने क्या करना है उसके अंदर काली मिर्च का पाउडर वो मिक्स करें और साथ में 1 चम्मच शहद वो आप जो है इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल जो आपके मामलात हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। अच्छा, इधर एक चीज मैं आपको जरूरी बता दूं कि थायराइड के पेशेंट होते हैं उनकी जो खांसी है, सोजी खांसी है या इसके अलावा गले में जख्म बन चुके हैं या खराश वाली खांसी है, तो उसके लिए आपने क्या करना है, एक जड़ी बूटी होती है जिसको कहते हैं इमलफास की फली, आपने वो 50 ग्राम लेनी है और गर्म पानी के अंदर उसको डालकर उसके अंदर जो है जब वो नीम गर्म पानी हो जाए तो उसके बाद उससे गरारे करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आपके जो ये मामलात हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाए। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। इसको लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा।